तो हेलो लोगों भाई, सबका स्वागत है रिफॉर्म रॉकस्टार में। तो दोस्तों ये वीडियो होने वाली है कंपैरिजन वीडियो बिटवीन हंग्री बर्ड्स एंड आयु पीयूष। तो विनर को जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो गाइस आपको बता दें, हमारा होम टूर हमारे सेकंड चैनल हंग्री आर्मी पे आने वाला है, तो उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे हंग्री बर्ड के टीम बॉयज़ के बारे में। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके रियल नेम की। तो इनका रियल नेम है संकेत दशरथ पाटिल एंड सेकेंड मेंबर हैं, उनका नाम है उमेश कुकरेती। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके प्रोफेशन के बारे में। तो गाइस एज यू आप सभी जानते ही होंगे, ये प्रोफेशन से यूट्यूबर हैं और करंटली अपनी स्टडीज़ परस्यू कर रहे हैं। क्या चलिए बात कर लेते हैं इन दोनों की डेट ऑफ बर्थ की। तो यहाँ पे संकेत का डेट ऑफ बर्थ है 29 दिसंबर, वहीं उमेश का डेट ऑफ बर्थ है 28 जुलाई। तो चलिए बात कर लेते हैं इनके बर्थ प्लेस के बारे में। तो गाइस आपको बता दें इनका बर्थ प्लेस है थाने महाराष्ट्र, और बात की जाए इनके होम टाउन की तो इनका होम टाउन भी थाने महाराष्ट्र ही है। तो चलिए बात कर लेते हैं इनके रिलीजन की। तो इनका रिलीजन है हिंदुइज्म। और बात की जाए यहाँ पे हंग्री बर्ड के नेशनलिटी की, तो गैस आप सब जानते ही हैं कि इनकी नेशनलिटी इंडियन है। गैस चलिए बात कर लेते हैं इनकी हॉबीज़ की। तो इन्हें गेम्स खेलना और साथ ही साथ यूट्यूब वीडियोस बनाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। गैस आपकी क्या हॉबीज़ है कमेंट में बताइएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं इन दोनों के फेवरेट कार्टून की। तो संकेत का फेवरेट कार्टून है ड्रैगन बॉल जी, वहीं उमेश का फेवरेट कार्टून है शिनचैन। गैस चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट चैलेंजेस के बारे में। तो संकेत का फेवरेट चैलेंज है विस्पर चैलेंज और उमेश का फेवरेट चैलेंज है ईट इट और वियर इट। गैस चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे दोनों के फेवरेट कलर के बारे में। तो संकेत का फेवरेट कलर है वाइट और उमेश का फेवरेट कलर है ब्लू। गाइस आपका क्या फेवरेट कलर है कमेंट में बताइएगा। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इन दोनों के फेवरेट गेम्स के बारे में। तो इनका फेवरेट गेम है PUBG, जो कि करंटली इंडिया से बैन हो चुका है। गाइस आपके क्या फेवरेट गेम है कमेंट्स में बताइएगा। गाइस अब चलिए बात कर लेते हैं इनके एजुकेशन के बारे में। तो इनके 10th% गाइस थे, संकेत के 80% थे और उमेश के 10th में 78% थे। गाइस अब बात कर लेते हैं इनके एजुकेशन के बारे में आगे। तो गाइस ये करंटली संकेत परस्यू कर रहे हैं इंजीनियरिंग, वहीं उमेश परस्यू कर रहे हैं MBA। गाइस अब चलिए बात कर लेते हैं टीम बॉयज़ के बाद टीम गर्ल्स के बारे में। तो गाइस आप सब जानते ही होंगे कि हंग्री बर्ड में टीम गर्ल्स एंड टीम बॉयज़ हैं। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं टीम गर्ल्स की। तो इसमें 2 मेंबर हैं, इसमें है फर्स्ट प्रीति शशिकांत म्हात्रे और सेकंड है अक्षदा तेली। गाइस आप इनके रियल नेम जानते हैं या नहीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। गाइस अब चलिए बात कर लेते हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ की। तो प्रीति की डेट ऑफ बर्थ है 6 सितंबर और अक्षदा की है 24 अप्रैल। गाइस अब बात कर लेते हैं इनके रिलीजन के बारे में। तो इनका रिलीजन है हिंदुइज्म। और बात की जाए इनकी नेशनलिटी की, तो गाइस आप सब जानते ही होंगे इनकी नेशनलिटी है इंडियन। गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं इनके बर्थ प्लेस और होम टाउन की। तो गाइस इनके बर्थ प्लेस है थाने महाराष्ट्र, और बात की जाए इनके होम टाउन की तो इनका होम टाउन भी थाने महाराष्ट्र ही है। गाइस अब बात कर लेते हैं इनके फेवरेट कार्टून के बारे में। तो इनका फेवरेट कार्टून है, प्रीति का फेवरेट कार्टून है टॉम एंड जेरी, अक्षता का फेवरेट कार्टून है पोकेमॉन। गाइस आपका क्या है कमेंट में बताइएगा। गाइस अब बात कर लेते हैं इनके फेवरेट कलर के बारे में। तो प्रीति का फेवरेट कलर है येलो, और बात की जाए अक्षता के फेवरेट कलर के बारे में तो इनका फेवरेट कलर है रेड। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनकी हॉबीज़ के बारे में। तो गाइस गर्ल्स की हॉबीज़ है शॉपिंग करना और ट्रैवलिंग करना। तो गाइस सभी गर्ल्स का फेवरेट हॉबी होता है शॉपिंग करना। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट एक्टर के बारे में। तो गाइस प्रीति के फेवरेट एक्टर है रणवीर कपूर, और बात की जाए अक्षदा के तो अक्षदा के फेवरेट एक्टर हैं रणवीर सिंह। गाइस अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट चैलेंजेस के बारे में। तो प्रीति के फेवरेट चैलेंज है आइसक्रीम चैलेंज और अक्षदा का फेवरेट चैलेंज है व्हाट्स इन द बॉक्स चैलेंज। गाइस आपका क्या फेवरेट चैलेंज है कमेंट में बताइएगा। बात की जाए इनके फेवरेट गेम के बारे में। तो गर्ल्स के फेवरेट गेम है क्लैश ऑफ क्लैंस। गाइस क्लैश ऑफ क्लैंस किसको पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके एजुकेशन यानी 10th क्लास के परसेंटेज का। तो प्रीति के थे 10th में 83% और अक्षदा के थे 88.46%। गाइस अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे इनके एजुकेशन के बारे में। तो प्रीति करंटली M.Tech कर रही हैं, और बात की जाए अक्षदा की तो अक्षदा करंटली मेडिकल परस्यू कर रही हैं।
या चलिए अब बात कर लेते हैं इनके यूट्यूब डेब्यूट की। तो गाइस आप सभी जानते ही होंगे और हंग्री बर्ड्स के सारे फैंस जानते होंगे कि हंग्री बर्ड ने यूट्यूब में 2018 में डेब्यूट किया था। गाइस चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे हंग्री बर्ड की अर्निंग्स की। तो गाइस आपके फेवरेट हंग्री बर्ड की मंथली अर्निंग 8 to 10 लाख पर मंथ है। साथ ही साथ ये ब्रांड प्रमोशन से भी अर्निंग करते हैं। गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं आयु एंड पीयूष शो के बारे में। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं आयु एंड पीयूष शो के मेंबर्स के बारे में। तो इसमें 2 मेंबर्स हैं, आयु जिनका रियल नेम है आयुष और पीयूष जिनका रियल नेम है प्रकृति। गाइस आप में से इन दोनों में से किसका फ़ैन है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो गाइस चलिए अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे आयु और पीयू के प्रोफेशन के बारे में। तो गाइस आप सब जानते ही होंगे कि ये दोनों प्रोफेशन से के यूट्यूबर हैं और करंटली अपनी स्टडीज़ भी परस्यू कर रहे हैं। गाइज एक किड्स यूट्यूबर में नंबर 1 यूट्यूब चैनल। गाइज चलिए अब बात कर लेते हैं इनकी डेट ऑफ बर्थ की। तो आयु का डेट ऑफ बर्थ है 27 अगस्त 2013 और बात की जाए पीयू की डेट ऑफ बर्थ की। तो पीयू का डेट ऑफ बर्थ है 2 अप्रैल 2007। बात की जाए इनकी एज की तो आयु की करंटली एज 7 ईयर्स ओल्ड है और बात की जाए पीयू की एज की तो गाइज आपको बता दें यहाँ पे पीयू 13 ईयर्स ओल्ड है। चलिए बात कर लेते हैं इनके रिलीजन के बारे में। तो इनका रिलीजन है हिंदुइज्म। और बात की जाए यहाँ पे आयु और पीयू के नेशनैलिटी के बारे में। तो गाइस आप सब जानते हैं इनकी नेशनैलिटी इंडियन है। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके बर्थ प्लेस के बारे में। तो इनका बर्थ प्लेस है कोटा राजस्थान और बात की जाए इनके होम टाउन की तो गाइस आपको बता दें इनका होम टाउन भी कोटा राजस्थान ही है। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके स्कूल के बारे में। तो गाइस पीयू करंटली स्कूलिंग कर रहे हैं ग्लोबल इंडियन इंटरनेशनल स्कूल से। और बात की जाए आयु की स्कूलिंग के बारे में तो आयु करंटली यूरो किड्स से अपनी स्कूलिंग कर रहे हैं। बात की जाए इनके क्लास के बारे में तो पीयू करंटली 8th क्लास में है और बात की जाए आयु की क्लास की तो आयु करंटली 1st क्लास में पढ़ रहे हैं। गाइस चलिए बात कर लेते हैं इनके फैमिली के बारे में। तो इनके फैमिली में इनके फादर और मदर हैं। तो बात की इनके फादर नेम की तो इनके फादर का नाम है पीयूष कालरा और बात की जाए इनकी मदर के नेम के बारे में तो उनका नाम है रुचि कालरा। बात की जाए इनके चैनल डेब्यूट के बारे में तो इन्होंने 2017 में अपने चैनल को स्टार्ट किया था। गाइस चलिए अब आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं इनके यूट्यूब चैनल के बारे में। तो गाइस आपको बता दें इनके यूट्यूब चैनल का नाम है आयु एंड पीयूष शो जिस पे करंटली 9.5 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर्स हैं। गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं इनके अदर यूट्यूब चैनल्स के बारे में। तो इनका आयु पीयू चैनल है, साथ ही साथ क्राफ्ट विद आयु एंड पीयू है और थर्ड इनकी मम्मी और पापा का चैनल है रुचि एंड पीयूष। गाइस तो चलिए बात कर लेते हैं इनके फेवरेट फूड के बारे में। तो इनका फेवरेट फूड है आयु का फेवरेट फूड है चॉकलेट और बात की जाए पीयू के फेवरेट फूड की तो पीयू का फेवरेट फूड है पिज्ज़ा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इनके फेवरेट एक्टर के बारे में। तो आयु के फेवरेट एक्टर है वेदियो जामावाला और बात की जाए पीयू के फेवरेट एक्टर की तो पीयू के फेवरेट एक्टर है रणवीर सिंह। गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं आयु पीयू किससे किससे मिल चुके हैं। तो ये कपिल शर्मा और वेदियो जामावाल जैसे बड़े स्टार के साथ भी मिल चुके हैं। गाइस चलिए अब बात कर लेते हैं इनके अर्निंग्स के बारे में। तो गाइस आपको बता दें आपके फेवरेट आयु एंड पीयू 5 to 10 लाख पर मंथ अर्निंग कर लेते हैं। गाइस इस वीडियो का विनर आप ही डिसाइड करेंगे। जिसके लिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा कमेंट्स आते हैं वो ही इस वीडियो का विनर होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके अपने फेवरेट यूट्यूबर्स को विन करवाइए। गाइस इस वीडियो में इतना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ।